अगर आपकी बात करने से किसी को खुशी मिलती है ना, तो उससे आप बात कीजिए। चाहे 2 सेकंड ही सही, लेकिन उससे बात कीजिए। क्या पता उसकी लाइफ में आपके सिवा और कोई ऐसा हो ही नहीं जिससे उसकी खुशी मिले। हाँ, आई नो आपकी पसंद कोई और है, लेकिन कभी कभी उन इंसानों के लिए भी जीना चाहिए जिनकी पसंद सिर्फ और सिर्फ आप हो। धन्यवाद दोस्तों, ध्रुव की तरफ से।